हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज मेरे पास एक ट्रैक्टर एम्प रिपेयर होने आया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसको खोल के देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है। मैंने इसे खोला तो उसके सारे कंडेंसर टूटे हुए हैं, जो कि इसमें एक कंडेंसर टूटा हुआ एक है ही नहीं। इसकी सप्लाई काट के मैं देखूँगा इसमें क्या दिक्कत है। मैंने इसका एक कंडेंसर लगा दिया है, दूसरा कंडेंसर लगा रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं। सोल्डरिंग को बहुत अच्छी तरीके से कर दें ताकि कहीं लूजिंग ना रहे। इसके कंडेंसर डालने के बाद मैंने देखा इसका एक प्रिंट भी फटा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं। मैंने इसके जंपर को अच्छी तरीके से लगा दिया है। मैंने इसके प्रिंट को जोड़ दिया। अब इसमें हम लाइन देके देखेंगे। आप देख सकते हैं हमारे 14 वोल्ट के करीब आ रहे हैं, और आपको आउटपुट में दिखाते हैं। देखिए, मेरे प्लस के 41 वोल्ट बन रहे हैं, ये माइनस के 41 वोल्ट। अब इस एम्पलीफायर को हम ऑन करके देखेंगे।